अरे वो देख हो गया है मम्मी, कर लिया है। सुहिना मैम, किरण मैम ने ज्वाइन कर लिया है। मैम ने हाँ ज्वाइन कर लिया है। हाँ ठीक है, अभी 12 o'clock नहीं हुआ है, हम थोड़ा सा हॉस्पिटल में हैं। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सो मच मैम, गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग मैम। मैम कैसे हैं? गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग मैम, वेरी गुड मॉर्निंग मैम। आपको स्लाइड शेयर करना है क्या मैम? डू यू नीड टू शेयर द स्लाइड? यस मैम। गुड मॉर्निंग एवरीवन। गुड मॉर्निंग एवरीवन। स्लाइड शेयर करना है क्या मैम आपको? हाँ जी मैम, स्लाइड वो शेयर करेंगे। अच्छा शेयर हो रही है, नो प्रॉब्लम। क्या हो गया मैम? शेयर हो जो हो जाएंगी, आई हैव चेक दिस। ओके यार।
Didi, I think you can start, ma'am. Okay, ma'am. Sure, ma'am. Good morning, everyone. I am Nidhi Asthana, member of Women Grievance and Welfare Cell. Dr. Ram Manohar Lohia Awadh University welcomes you all to another session of Mission Shakti program organized under the leadership of University Vice Chancellor Professor Ravi Shankar Singh sir. Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath ji launched this Mission Shakti program on the first day of Navratri in order to ensure women's safety in the state. This program will continue up to Basantik Navratri, that is April 2021. The launch of this mission came amid the growing outrage against the recent series of rape cases and sexual assaults in the state. Various awareness programs are organized under this Mission Shakti program. In today's session, I would like to welcome Vice Chancellor Professor Ravi Shankar Singh sir, Registrar sir Sri Umanath ji, Chief Proctor Professor Ajay Pratap Singh sir, Dean Science Professor C.K. Mishra sir, Dean Law Professor Rai sir, DSW Professor Neelam Pathak ma'am, Women Grievance and Welfare Cell Coordinator Professor Tuhina Verma ma'am, Co-Coordinator Dr. Sindhu Singh ma'am, members of Women Grievance and Welfare Cell, all Dean and HODs of other departments, respected principals, teachers of other colleges, faculty members, participants, and dear students. I welcome you all to another session of Mission Shakti program. Now, I would like to welcome our today's guest speaker, Dr. Kiran Lata Dangwal ma'am, Department of Education and former Additional Dean, Academic Cell, University of Lucknow. Welcome, ma'am. Thank you for joining with us today, ma'am. Thank you, ma'am. The topic of today's Mission Shakti awareness program is NCC in grooming the personality of girls, which is very important nowadays. Now, I would request our team to kindly play University Kulidi. जहाँ के धूल के कण कण जहाँ
Request co-coordinator of Women Grievance and Welfare Cell, Professor Tohina Verma ma'am, to kindly address oath ceremony. Thank you, Engineer Nidhi. I would request the technical team to get unmute everyone. Grant the permission. Ma'am, permission hai. Okay. Just a minute. So, सर्वप्रथम जो ओथ होगा शपथ ग्रहण का जो पहला है वो बालिका सुरक्षा शपथ अभिभावकों द्वारा लिया जाना है। मैं सभी अभिभावकों से रिक्वेस्ट करूंगी कृपया वो बालिका सुरक्षा शपथ लें। सभी अभिभावक जो भी इस कार्यक्रम में जुड़े हुए हैं कृपया आप लोग अपना जूम जिस भी माध्यम से जुड़े हैं उसको अपने सिस्टम से अनम्यूट कर लीजिए। इधर से परमिशन ग्रांट कर दी गई है। मेरी आवाज आ रही है? यस मैम। सभी अभिभावकों से रिक्वेस्ट है प्लीज अपना फोन या लैपटॉप अनम्यूट कर लीजिए। शपथ शुरू करते हैं। सर्वप्रथम शपथ अभिभावकों द्वारा लिया जाना है। भारत के जिम्मेदार नागरिक के रूप में मैं शपथ लेती हूँ मैं अपने बेटे और बेटी में किसी प्रकार का भेद नहीं करूंगी मैं अपने बच्चों को बचपन से ही जीवन के नैतिक मूल्य सिखाऊंगी
और उन्हें सही और गलत का भेद बताऊंगी जिस प्रकार मैं अपनी बेटी को स्वयं की सुरक्षा के लिए ध्यान रखने को कहती हूँ उसी प्रकार अपने बेटे को अनुशासन में रखते हुए उसकी भी दैनिक गतिविधियों का पूरा ध्यान रखूंगी। जय हिंद जय भारत जय हिंद जय भारत। ये दूसरा शपथ है जो कि छात्रों द्वारा लिया जाना है। तो इस कार्यक्रम में जो भी छात्र जुड़े हुए हैं मैं उनसे रिक्वेस्ट करती हूँ कृपया शपथ लें। ये दूसरा बालिका सुरक्षा शपथ है, सभी छात्रों द्वारा लिया जाना है। शपथ शुरू करते हैं। भारत के जिम्मेदार नागरिक के रूप में मैं शपथ लेता हूँ कि सदैव बालिकाओं व महिलाओं का सम्मान करूंगी और उनके अधिकारों की सुरक्षा करूंगी और उनके अधिकारों की उनके अधिकारों की रक्षा करते हैं। मैं प्रत्येक एवं परोक्ष रूप से अपने कृत्यों शब्दों तथा कर्मों से किसी बालिका एवं महिला के अधिकारों का हनन नहीं होने दूंगा मैं बालिकाओं एवं महिलाओं को उनके विकास के लिए समान अवसर प्रदान करने में अपना पूरा योगदान दूंगी। जय हिंद जय भारत जय जय भारत। थैंक्स टू ऑल, बहुत बहुत धन्यवाद आपके लिए। Now I would request everyone to kindly mute themselves. टेक्निकल टीम से रिक्वेस्ट है कि मैं अभी स्पीकर को मैडम को छोड़ करके बाकी सभी को म्यूट कर दें। मैम कर दिया गया। Now I would like to give brief introduction about our today's speaker, Dr. Kiran Lata Dangwal ma'am. Dr. Kiran Lata Dangwal ma'am is faculty in the Department of Education and formal additional dean, Academic Cell, University of Lucknow. She has written several articles on aspects related to education for leading magazines and journals of the country. She has authored and edited 24 books and has produced more than 60 research papers. She has delivered lectures in various universities, institutions in India, Europe, Canada, South Africa, Indonesia, Thailand, Malaysia, and Myanmar. She has been honored with the Siksha Ratna, Siksha Gaurav, Uttarakhand Gaurav Samman, Best NCC Officer, and DGNCC Commendation Award by various institutions, associations, Uttar Pradesh Directorate, and NCC Directorate, New Delhi. Besides being an effective and admired teacher, Dr. Kiran Lata Dangwal ma'am is an able administrator holding prestigious positions at University of Lucknow.
Dr. Dangwal ma'am has successfully organized many prestigious national and international seminars, webinars, workshops, and has earned a reputation as a proficient processor of NCC SEEK certificate. Moreover, besides receiving the honorary rank of the captain. Welcome, ma'am, and thank you so much for being with us today. It's an honor to have you with us today in our session. Welcome, ma'am. Thank you, Nidhi ji. Thank you so much. And at the outset, I would like to congratulate Women Grievance and Welfare Cell of Dr. Ram Manohar Lohia University for conducting webinar under Mission Shakti Abhiyan. And my heartfelt thanks and regards to Honorable Vice Chancellor of Ram Manohar Lohia University, Professor Ravi Shankar Singh, Registrar, and Professor Tuhina Verma, ma'am, Coordinator, Women's Cell, Dr. Sindhu Singh, Dr. Manisha Yadav, and one and all present here. Thank you once again to all of you. Now, I would like to start my today's topic, and just I would like to say my few experiences in NCC and how NCC is very important in grooming the personality of girls. Especially, I'll talk about girls. Now, let me share my screen first. Please let me know my screen is visible or not. Yes, ma'am, visible. Yes, ma'am. Yes, visible. Ma'am. Okay, thank you so much. Now, see, topic is really very relevant, and whatever today I'm going to tell you is all about my experiences, whatever I have done, whatever I'm doing, and what my cadets are doing in this way. Now, see, NCC ki jab hum baat karte, before starting my presentation, just I would like to tell you about that what is NCC. Kyunki bahut sare log yahan pe aise hain, those who may not be aware of this term NCC ya isko deep nahi jante honge, to thoda sa aapse baatcheet karna chahte hain ki NCC hai kya, kab start hui, and then I'll relate it with the girls. Now see, एक आपको एग्जाम्पल देना चाहते हैं, क्योंकि हमने आपसे कहा कि हम आपसे बात करेंगे रियल लाइफ एक्सपीरियंसेस की. रियल लाइफ एक्सपीरियंसेस यानी कैसे एक महिला को एनसीसी एक सपोर्ट करती है, उसको एक प्लेटफॉर्म देती है बहुत अच्छी पर्सनालिटी को ग्रूम करने के लिए. सबसे पहले जब अभी हम तुहिना मैम को देख रहे थे, तो अपने में एक कितनी एम्पावर्ड लेडी दिख रही. शी इज इन हॉस्पिटल, आई डोंट नो व्हाई शी इज देयर, मे बी सम प्रॉब्लम विद हर और विद एनीवन एल्स, लेकिन आप उनकी स्ट्रांगनेस देखिए कि कोई भी एडवर्स कंडीशंस होते हुए भी एक महिला में कितना जज्बा है कोई भी कार्य को करने का. और ये सब चीजें कोई बहुत मामूली नहीं होती है. राइट नाउ वी आर फेसिंग लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम इन आवर लाइफ. अभी इस समय एक भय का वातावरण है, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि हम लोग चाहे कितने भी स्ट्रांग हो फिजिकली, कहीं ना कहीं हम लोग एक ट्रॉमा से गुजर रहे हैं. और जब हम एनसीसी की बात करते हैं, आपको एक फोटो दिखाना चाहते हैं कि कैसे एक सिंपल महिला, एक सिंपल लड़की एक स्मार्ट ऑफिसर के रूप में कन्वर्ट होती है जस्ट बिकॉज ऑफ एनसीसी ट्रेनिंग. एंड दिस लेडी इज, बताने में थोड़ा सा अफसोस भी हो रहा है कि ये एक एनसीसी ऑफिसर हैं जो कोरोना के कारण हमारे बीच में नहीं रही, लेफ्टिनेंट प्रीति रोटेला. इतनी स्मार्ट महिला, इतना जिसने एनसीसी, एंड शी इज रोल मॉडल फॉर ऑल द एनसीसी कैडेट्स. जो हमारी महिलाएं हैं इस बहुत अच्छी, तो किस तरह से अगर एक ये साधारण महिला होती, साधारण व्यक्ति होती, साधारण एक नारी होती, तो शायद हम इनको इतना याद ना करते. लेकिन इन्होंने हमारे समाज के लिए एक ऑफिसर के रूप में क्या कंट्रीब्यूट किया, दैट इज वेरी वेरी इम्पोर्टेंट. तो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हम एनसीसी का देते हुए आप सबसे बात करना चाहते हैं कि एक्चुअल में एनसीसी है, क्योंकि जो हम मिशन शक्ति, आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं कि एक बहुत अच्छा कार्यक्रम प्रारंभ किया है माननीय उत्तर प्रदेश के
चीफ मिनिस्टर जी के द्वारा, उन्होंने कहा कि महिलाओं को एक हम एक अच्छा प्लेटफॉर्म देंगे उनकी सुरक्षा के लिए, लेकिन ये एक प्लेटफॉर्म हो सकता है हम थ्योरी में लेक्चर्स में बहुत चीजें बता रहे हों, लेकिन हम कैसे इन चीजों को अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में अप्लाई कर सकें, एनसीसी उसके लिए एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म देता है, क्योंकि हम किसी के भी व्यक्तित्व का विकास केवल कह के नहीं कर सकते हैं, थ्योरीज में नहीं कर सकते हैं, उसके लिए हमें प्रैक्टिकल फील्ड में उतरना बहुत जरूरी होता है। तो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट हम ज्यादातर जो करते हैं वो को करिकुलर एक्टिविटीज जो हम अपने बच्चों को सिखाते हैं उनके द्वारा करते हैं, केवल हम लेक्चर देके उनका विकास नहीं कर सकते हैं। एंड प्रॉपर ट्रेनिंग नीड्स टू डेवलप पर्सनैलिटी डेवलपमेंट एंड दिस कैन बी डन इफेक्टिवली थ्रू नेशनल कैडेट कोर। नेशनल कैडेट कोर अगर हम इसके इतिहास में जाएं, इसको देखें, तो ये एक बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है जो कि चाहे लड़कियां हो चाहे लड़के हो सबकी पर्सनैलिटी को ग्रूम करता है। कैसे करता है उस पर हम बात करेंगे, थोड़ा सा इसका इतिहास देखते हैं कि कैसे ये स्टार्ट हुआ, कैसे समय के साथ साथ हमने इनको, क्योंकि पहले इसमें वॉलेंट्री नहीं था लेकिन आज ये एक वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशन है, इसमें विद्यार्थी अपनी इच्छा से और अपनी इच्छा शक्ति से कार्य करता है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत 1948 में एनसीसी एग्जिस्टेंस में आई थी। और अगर हम इसमें गर्ल्स कैडेट की बात करें कि गर्ल्स कैडेट ने कैसे इसमें हिस्सा लेना शुरू किया, तो 19 जुलाई 1949 में द गर्ल्स डिवीजन ऑफ एनसीसी वाज रेज्ड। और बाकी इसमें गर्ल्स के ही लिए इवन जो और भी विंग थी हमारी, जैसे एयर विंग, नेवी विंग, ये सब भी स्टार्ट हुए और साथ में इसमें गर्ल्स के लिए अपॉर्चुनिटी दी गई, दे कैन ज्वाइन एनसीसी एंड दे कैन ग्रूम देयर पर्सनैलिटी। जो मेन एम होता है एनसीसी का वो होता है कि जो बच्चे हैं उनमें कुछ क्वालिटीज को डेवलप करें। और क्वालिटीज कौन सी, आप देखिए जब हम बात करते हैं व्यक्तित्व विकास की, व्हेनेवर वी टॉक अबाउट द ग्रूमिंग ऑफ पर्सनैलिटी वी कंसिडर थ्री एस्पेक्ट्स ऑफ आवर लाइफ। क्या होते हैं, प्लीज आप में से जो म्यूट नहीं है म्यूट कर ले, हम आपसे बातचीत बाद में इंटरेक्शन भी करेंगे, लेकिन फर्स्ट प्लीज म्यूट योरसेल्फ। तो जब हम कभी भी किसी के व्यक्तित्व के विकास की बात करते हैं, जनरली वी टॉक अबाउट द एनहांसिंग और ग्रूमिंग थ्री एस्पेक्ट्स, एंड दीज थ्री एस्पेक्ट्स आर थ्री एच। थ्री एच मीन्स हेड हार्ट एंड हैंड्स। हेड हार्ट एंड हैंड्स का मतलब क्या है, हेड मीन्स कॉग्निटिव डेवलपमेंट, संज्ञानात्मक विकास, व्यक्तित्व का विकास। तो ये एनसीसी एक प्लेटफॉर्म देती है, हम जो कैडेट्स होती हैं, जो एनसीसी कैडेट्स होती हैं, जो एक साधारण लड़की होती जब वो एनसीसी में आती है तो 100 चीजों का ज्ञान उसको मिलता है। इतने सारे इसमें सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं कि जब आप कॉम्पिटिशन्स देते हैं तो आपके मस्तिष्क का विकास होता है, आप उसके लिए प्रिपेयर हो पाते हैं। तो यहाँ पे अगर हम मुख्य रूप से देखें, एम्स ऑफ एनसीसी मीन्स टू डेवलप क्वालिटीज इन कैडेट्स लाइक कैरेक्टर, कमांडशिप, डिसिप्लिन, सेकुलर आउटलुक, स्पिरिट ऑफ एडवेंचर, आइडियाज ऑफ सेल्फलेस सर्विसेज, ऑल दीज थिंग्स। एंड अदर मीन्स टू क्रिएट अ ह्यूमन रिसोर्स ऑफ ऑर्गेनाइज्ड, ट्रेन एंड मोटिवेटेड यूथ। और इसी तरह से हम उनको एक सूटेबल एनवायरमेंट प्रोवाइड करते हैं, किसके लिए, जिससे कि वो अपने करियर को, यानी जब हम थ्री एच की बात कर रहे हैं तो आप देखिए फर्स्ट एच इज रिलेटेड टू हेड। हेड मीन्स मस्तिष्क का विकास, उसके ज्ञान का विकास। दूसरा एच होता है हार्ट। हार्ट मीन्स डेवलपमेंट ऑफ इमोशंस। ऐसा नहीं कि बहुत इमोशनल हम कर रहे हैं कैडेट्स को, नहीं, बट दे आर इमोशनल फॉर देयर कंट्री। वो अपने देश के लिए, समाज के लिए, इस समय कोरोना टाइम में शायद ही ऐसा कोई ऑर्गेनाइजेशन हो मेडिकल फील्ड के अलावा जिसने पूरी सोसाइटी की इतनी हेल्प की हो जितनी की एनसीसी कैडेट्स ने की। प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से हर कदम पे ये बच्चे आगे आए हैं। तो एक इस तरह से एक एनवायरमेंट, एक जगह, एक प्लेटफॉर्म देता है बच्चों के इमोशनल डेवलपमेंट के लिए। तीसरी चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट इज हैंड्स, एनहांसमेंट ऑफ हैंड्स। हैंड्स मतलब स्किल डेवलपमेंट। जो एनसीसी कैडेट्स होते हैं उनमें
स्किल डेवलपमेंट करना भी एक उद्देश्य है एनसीसी का। स्किल का मतलब है कि कल को वो अपना ब्रेड एंड बटर अर्न कर सके, अगर वो जिस भी फील्ड को जिस भी करियर को अपनाना चाहें वो अपना सकते हैं। तो इस तरह से ये इसके मुख्य उद्देश्य होते हैं और कुछ इनके लक्ष्य होते हैं, कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं कि जो जितने भी हम लोग के इंस्टीट्यूशंस होते हैं पूरे भारत में, वो इंस्टीट्यूशंस के थ्रू कोशिश की जाती है कि किस तरह से हम लोग बच्चों तक पहुंचे और ये बच्चे एनसीसी के थ्रू अपनी पर्सनालिटी को ग्रूम करें। क्यों? क्योंकि बिकॉज दीज आर इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ आर सोसाइटी एंड वी टीच देम पॉजिटिव थिंकिंग ऑल्सो, पॉजिटिव एटीट्यूड्स। फिर इसके अलावा वो नेशनल इंटीग्रेशन, आप सभी ने देखा होगा कि अगर हम ये बच्चे कुछ अलग होते हैं, कैसे अलग होते हैं, दैट इज जस्ट बिकॉज ऑफ एनसीसी ट्रेनिंग। क्यों अलग होते हैं? क्योंकि इनमें एक जज्बा होता है अपने देश के लिए, अपनी सोसाइटी के लिए। अगर इनको हमने एक बार ट्रेनिंग दे दी कि नो यूज ऑफ प्लास्टिक, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो सिर्फ उपदेश देंगे दूसरे को, इसका मतलब ये नहीं है कि वो सिर्फ दूसरे को ही बताएंगे कि ऐसे करिए, नहीं, वो अपनी लाइफ में इन चीजों को अपनाते भी हैं। और अगर वो अपनी लाइफ में नहीं अपनाते हैं, अपने घर में नहीं अपनाते हैं, तो वो कभी भी सोसाइटी के लिए नहीं कर सकते। इसलिए ट्रेनिंग ऐसी दी जाती है कि इन चीजों को प्रैक्टिकली पहले वो अपने अपनी लाइफ में अपनाएं। तो इस तरह से हम लोग एक यूनाइटेड, एक डिसिप्लिन्ड सिटीजन डेवलप करते हैं विद द हेल्प ऑफ एनसीसी ट्रेनिंग। एंड दिस इज अ रियली वेरी आइडियल प्लेटफॉर्म फॉर द यूथ टू शोकेस देयर एबिलिटीज इन नेशन बिल्डिंग। इसके अलावा जितनी भी और चीजें होती हैं, इसमें बहुत सारे मौके मिलते हैं गर्ल्स को विदेशों में भी जाने के, जहां से वो वहां की संस्कृति, वहां की चीजों को सीख सकते हैं, वहां के जो भी और जो डेवलपमेंट्स होते हैं, दूसरे कंट्रीज में क्या हो रहा है, वहां की ट्रेनिंग को भी वो लेते हैं। इसके अलावा एक नेशनलिज्म जिसको हम कहते हैं ना, क्वालिटीज। क्वालिटीज कौन सी? लीडरशिप की क्वालिटी। अगर मान लीजिए कहीं पे ऐसा आपसे शेयर करना चाहेंगे कि जब ट्रेनिंग दी जाती है, वो ट्रेनिंग चाहे एनसीसी की लड़कियों को दी जा रही हो, चाहे ऑफिसर बनने के लिए फीमेल को दी जा रही हो, जब फीमेल अपने अनुभव आपको बताना चाहते हैं कि जो इस समय वर्तमान में रिसेंट हमने एक ट्रेनिंग की जो कि ओटीए से दी जाती है, ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी ग्वालियर में है, उस ट्रेनिंग में सिखाया जाता है। और जो हमारे साथ यहाँ पे हमारी बहुत सी एनसीसी ऑफिसर्स भी जुड़ी हुई हैं, सतपाल मैडम जुड़ी हैं और भी बहुत सारे जो ऑल ओवर इंडिया से हैं, आपको बताना चाहेंगे कि हर एक पर्सनैलिटी अपने में यूनिक है। यूनिक क्यों है? क्योंकि उनमें एक ऐसा जज्बा है कि वो देश के लिए, अपने सोसाइटी के लिए, अपने कॉलेज के लिए, अपनी यूनिवर्सिटी के लिए एक रोल मॉडल होती हैं, अलग से वो दिखाती हैं कि हम क्या हैं। जैसे आपको एग्जांपल देना चाहेंगे कि जब ट्रेनिंग हो रही थी उस समय, एक जब ट्रेनिंग के दौरान में जो ऑफिसर्स होती है, लेडी ऑफिसर्स, उनको संडे को आउट पास मिलता है और वो ऐसे ही घूमने के लिए जाती हैं। अचानक एक दिन क्या हुआ कि एक बस जिसका ब्रेक फेल हो गया था और सिर्फ दो लेडी ऑफिसर्स जिन्होंने उस बस में बैठे हुए सारे बच्चों की बिना किसी स्वार्थ के उसकी उन सबकी जान बचाई, केवल उनमें जज्बा था, उन्होंने अपनी सूझबूझ। तो ये होता है, अगर एक आम आदमी होता तो शायद इस तरह की सिचुएशन देख के घबरा जाता, लेकिन क्योंकि एनसीसी ऐसी ट्रेनिंग देती है कि यस यू नीड टू फॉरवर्ड, यू हैव टू टेक लीडरशिप, कोई भी चीज हो समाज का उसके लिए लीडरशिप। लेकिन कुछ चीजें जो हमारे समाज में चल रही हैं, हो रही हैं, जब हम मेल और फीमेल की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं डिफरेंस दिखाई देने लगता है। एंड दिस जेंडर डिफरेंस इज रियली रियली वेरी यू कैन से सोचना पड़ जाता है हमको कि ये डिफरेंस क्यों, क्योंकि हम जिस समय इनको ट्रेनिंग देते हैं तो स्टार्टिंग में कहीं ना कहीं मेल फीमेल जेंडर डिफरेंस दिखाई, लेकिन यहाँ पे जब हम ट्रेनिंग देते हैं कोशिश की जाती है कि नहीं, ये डिफरेंस नहीं है। क्यों? क्योंकि आप यू आर मेंटली वेरी स्ट्रांग,
जब हम जेंडर की बात करते हैं, जेंडर मीन्स एटीट्यूड, फीलिंग्स, बिहेवियर्स दैट दैट अ गिवन कल्चर एसोसिएट्स विद अ पर्सन्स बायोलॉजिकल सेक्स, बहुत सारी चीजों को आज भी कहा जाता है कि फीमेल नहीं कर सकती. कुछ स्टीरियोटाइप की चीजें होती हैं जो प्रॉब्लम आती है, जो उसको करने में समाज कहता है नहीं, शी कैन नॉट डू. बट एनसीसी ट्रेनिंग इंस्टिल ऑल टाइप्स ऑफ क्वालिटीज अमंग गर्ल्स. और आज के जमाने में अगर कहा भी जाए तो कहा जाता है कि वक्त का तकाजा है या दौर की मजबूरी है, लड़कों को पराठा और लड़कियों को कराटे आना जरूरी है. तो ऐसा नहीं है, हर चीज की ट्रेनिंग, हर चीज की जो एक वैल्यूज होती हैं वो सिखाना बच्चों को बहुत जरूरी है, स्पेशली गर्ल्स को. कैसे? अगर हम जेंडर की जब हम बात करते हैं तो औरत को आईने में यू उलझा दिया गया और बखान करके हुस्न का बहला दिया गया, लेकिन यहाँ पे जब वर्दी पहनती है लड़की तो उसके अंदर जो एक जज्बा आता है, कहीं वो अपने को कमजोर महसूस नहीं करती है. आप कभी भी वर्दी पहनी हुई लड़की को देखिए, कहीं आपको कोई जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं दिखाई देता है. वो सारे काम कर सकती है जो एक लड़का कर सकता है. तो जब हम शी मॉडल की बात करते हैं, शी मॉडल आप देखिए, फीमेल मीन्स एफ ई एंड मेल. एफ ई आप सभी जानते हैं किसका उदाहरण है, किसका सिंबल है, आयरन का. यानी मेल के सारे गुण होने के साथ साथ उसमें एक आयरन जैसा जज्बा भी होता है. अगर हम शारीरिक रूप से न कहें लेकिन मानसिक रूप से पुरुषों से कई कदम आगे होती है महिला. कोई भी कार्य ऐसा नहीं है जो महिलाएं ना कर सकें. तो इस तरह से हर एक, यानी एक ये प्रकृति ने भी बनाया कि जहां हम पुरुषों की बात करेंगे, जहां पुरुष प्रधान समाज की बात करेंगे, बिना महिलाओं के कोई भी कार्य, कोई भी कार्य संपन्न नहीं हो सकता है. तो इसलिए एक स्ट्रॉन्गनेस, एक जज्बा भरने का कार्य जो ये एक एनसीसी करती है, दैट इज वेरी ग्रेट. तो अब इसमें कुछ स्टीरियोटाइप्स फिर भी आते हैं जब हम लोग ट्रेनिंग देते हैं. कुछ चीजें, कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं, स्टीरियोटाइप्स आते हैं जो कि आप समाज में जानते हैं कि एक जनरलाइज्ड टर्म है कि लड़कियां ये नहीं कर सकती, मेन स्ट्रांग होते हैं, मेन बैकबोन होते हैं. इस तरह के जो स्टीरियोटाइप्स है ये कहीं ना कहीं जब लड़की प्रारंभ में आती है तो कोई ना कोई ऐसी एक समस्या उसके, और एक जो एक मेंटल सेट लेके आती है कि ऐसी चीजें हो सकती हैं. जब एनसीसी कैडेट्स हमारे पास आती हैं, और स्टार्टिंग में कई बार ऐसा होता है जब आप को एजुकेशन में, स्पेशली यूनिवर्सिटी जैसे सिस्टम में पढ़ते हैं, तो नेचुरल है लड़कियों को कई बार लड़कों के साथ प्रॉब्लम होती है. कई बार तो लड़कियां आती हैं समस्या लेके, मैम ये हो गया, वो हो गया, उस लड़के ने ये कह दिया, ऐसा हो गया, वैसा हो गया. लेकिन एक साल बाद या कुछ ही महीने बाद वो लड़की कभी ऐसी समस्या लेकर नहीं आती. क्यों? क्योंकि हम लड़कियों को वो नहीं सिखाते कि वहां पे लड़ाई करो, झगड़ा करो, लेकिन उनको वो स्ट्रांगनेस, वो विल पावर दी जाती कि हाउ टू डील विद दैट काइंड ऑफ सिचुएशन. ये नहीं है कि कहीं मार खा के आना है, किसी से झगड़ा, लेकिन नहीं, हाउ यू हैव टू फेस द सोसाइटी. आपको समस्याएं हर पग पे आएंगी, हर डगर पे आएंगी, लेकिन आपको ये समस्याएं कैसे अपने आप समाधान करना है, बिकॉज यू आर नॉट वीक. तो इस तरह की जो स्टीरियोटाइप्स होते हैं बिगनिंग में, इन चीजों को हम समय के साथ साथ सिखाते हैं. एनसीसी ग्रूम करती है पर्सनैलिटी गर्ल कैडेट्स की. तो इस तरह से जो ये जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, जेंडर स्टीरियोटाइप्स हैं, ये ट्रेनिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है इस तरह के स्टीरियोटाइप्स को दूर करने में. ये फिर इसमें आप देखें कि जब हम जेंडर स्टीरियोटाइप्स की बात करते हैं, जनरली एक सोसाइटी में सिस्टम बना हुआ है कि गर्ल्स बहुत नाजुक होती हैं, उन्हें पिंक पसंद है, केवल लड़के तो स्ट्रांग होते हैं. नहीं, ये चीजें धीरे धीरे दिमाग से, अगर फीमेल, क्योंकि जब हम मिशन शक्ति का नाम लेते हैं, मिशन शक्ति यानी शक्ति एक ऐसी देवी का नाम है जो हमें एक स्ट्रांगनेस देती हैं.
तो ये जो शक्ति है, ये शक्ति हमारे कोई फिजिकल पावर की बात नहीं है, ये हमारी इनर विल पावर की हम बात करते हैं यहाँ पे। यानी जो हम जो सोसाइटी में स्टीरियोटाइप हमारे दिमाग में बैठा रहता है कि हम फेमिनिन मस्कुलिन, नहीं, दोनों मेल हो चाहे फीमेल हो, इस सोसाइटी के दो पहिए हैं। इसको कहीं पर भी हमने अगर फेमिनिज्म या इस तरह की बातें करना शुरू किया तो डिसबैलेंस होना लाजमी है। लेकिन डिसबैलेंस नहीं, हमको एक बैलेंस वे में कैसे फीमेल को स्ट्रॉन्ग करना है, दैट इज द मेन इशू। तो ये जो स्टीरियोटाइप है, अगर हम लड़कियों को स्टार्टिंग से इसको नहीं समझाते हैं तो प्रॉब्लम्स क्या आती हैं? देखिए, प्रॉब्लम यानी कि उनका परफॉर्मेंस में कहीं ना कहीं, जब बच्चे, जब एनसीसी की ये कैडेट्स ड्रिल करती हैं तो वो कहती है मैम थक गए, शरीर में इतनी शक्ति नहीं है, लड़के तो कर सकते हैं, हम नहीं कर सकते, इतनी भारी राइफल कैसे उठाएं। नो, अगर हम दिमाग में मेंटली स्ट्रांग नहीं होंगे तो नहीं कर सकते। जब ट्रेनिंग दी जाती है कैडेट्स को तो उनको इतना स्ट्रांग बनाया जाता है कि जो 14 केजी की जो राइफल भी होती है वो बिल्कुल एक पेन की तरह आराम से उठा लेती हैं। कभी आप इसका एग्जांपल देखिए, जब जिस समय, और यहाँ पे एनसीसी ऑफिसर राम मनोहर लोहिया यूनिवर्सिटी के भी शायद प्रेजेंट होंगे, उन्होंने भी देखा होगा कि किस तरह से बच्चे, ये लड़कियां इतनी भारी भारी गन उठा के भी इतने स्मूथली परेड करती हैं। तो अगर हमारे मेंटल विलनेस में या जो विलिंगनेस है वो, उसमें थोड़ा भी प्रॉब्लम आएगी तो परफॉर्मेंस कहीं ना कहीं प्रभाव पड़ेगा, हमें कहीं ना कहीं हम फिजिकली भी स्ट्रांग फील नहीं करेंगे, फिजियोलॉजिकल आउटकम्स बहुत बुरे होने लगते हैं, ब्लड प्रेशर और ये सब चीजें प्रॉब्लम करने लगती है। यानी कहीं ना कहीं पे जब फीमेल की हम बात करते, एक ग्लास सीलिंग आप लोग समझते हो, कांच की एक दीवार जो दिखती नहीं है लेकिन उनके प्रोग्रेस में एक हर्डल बनती है। बहुत सारे बार हमारे एज अ टीचर, एज अ पेरेंट, हम उनको इस तरह के डीमोटिवेटिंग वर्ड्स बोल देते हैं कि जो कांच की दीवार का काम करती हैं उनको प्रोग्रेस नहीं करने देती है। लेकिन जब हम उनके साथ मोटिवेटिंग वर्ड्स यूज करते हैं तो वो इस ग्लास सीलिंग को तोड़ के आगे बढ़ती है। तो अब इस तरह से आप देखिए कि हम एक्सपेक्ट तो बहुत कुछ करते हैं लेकिन हम ये नहीं चाहते हैं कि फीमेल अपनी जो स्ट्रांगनेस है उसको शोकेस करे। तो ये सब हमारी सोसाइटी के ही कुछ टैबूज हैं जो हम नहीं ध्यान में रखते हैं। लेकिन जो ये एम है, हम कैसे, जो हमारा मेन पर्पस है, हाउ टू एम्पावर गर्ल्स विद द हेल्प ऑफ एनसीसी ट्रेनिंग। यहाँ पे बहुत सारे एनसीसी ऑफिसर्स भी हैं, बहुत सारे एनसीसी कैडेट्स भी हैं और वो सब जानते हैं कि एनसीसी अपने में ही एक इतना स्ट्रांग वर्ड है कि ये हमें सुनते ही एक पावर आ जाती है। क्यों पावर आती है? क्योंकि इसमें एक इनबिल्ट पैट्रियोटिज्म, नेशनलिज्म, सेल्फ डिसिप्लिन, यूनिटी, ये सारे टर्म्स ऐसे हमारे दिमाग में घर करते हैं कि हम अपने आप एक हमारे अंदर पावर आने लगती है। यहाँ पर आपसे कुछ चीजें कि एनसीसी कैसे एम्पावर कर रही है, बहुत सारे टर्म्स में एम्पावर करती है फीमेल को, चाहे वो आप मेंटली कहिए, जो हमने आपको स्टार्टिंग बताया कि 3H यानी फर्स्ट इज रिलेटेड टू हेड, हेड मींस कॉग्निटिव डेवलपमेंट, संज्ञानक, यानी बहुत सारे ऐसे कॉम्पिटिशन्स के लिए तैयार करवाती है कि वो अपना करियर बना सकें, बाय हार्ट मजबूत बनाती है। इसके अलावा कुछ ऐसी वैकेंसीज होती हैं नेशनल कैडेट को में कि वो फीमेल को अपॉर्चुनिटी देती है अपना आर्मी में, जो हमारी ये जो एक सेकेंड लाइन है डिफेंस की एनसीसी, उसमें जॉब के लिए, जैसे कि गर्ल्स कैडेट इंस्ट्रक्टर जिनको हम कहते हैं GCI। यहाँ पे बहुत सारी कैडेट्स की क्वेरीज भी होती ना, चाहती कि कैसे हम इस फील्ड में जा सकते हैं। तो ये वैकेंसी समय समय पर आपके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा निकाली जाती है और हर साल ये वैकेंसीज आती हैं और लगभग 100 के ऊपर ये वैकेंसीज आती हैं। तो गर्ल्स कैडेट इंस्ट्रक्टर, इसमें आपका पूरा रिटन एग्जाम होता है, आपका फिजिकल, मेडिकल, सब तरह की परीक्षाएं होती हैं। लेकिन इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये है कि ये वैकेंसीज केवल उनके लिए होती हैं जो एनसीसी सी सर्टिफिकेट होल्डर गर्ल्स होती हैं।
यानी कि एनसीसी केवल उन्हीं को मौका देता है जो 3 साल की एनसीसी ट्रेनिंग से गुजर चुकी हैं। जो एनसीसी ट्रेनिंग जिन्होंने नहीं की होगी, दे विल नॉट बी एलिजिबल फॉर अप्लाइंग इन दिस पोस्ट गर्ल्स कैडेट इंस्ट्रक्टर। और ये एक इनको इसमें आर्मी की सारी सुविधाएं मिलती हैं, वर्दी पहनने का एक बहुत बड़ा जिसको कहते हैं कि हक मिलता है, और बहुत सारी, और आप फिजिकली फिट रहते हैं। दूसरी इसी तरह की जो नेक्स्ट वो है एसोसिएट एनसीसी ऑफिसर बनने का मौका मिलता है। एसोसिएट एनसीसी ऑफिसर जो कि हम अभी आपके सामने है, यानी एज अ टीचर, इफ यू आर अ टीचर यू कैन कंट्रीब्यूट इन एज एनसीसी ऑफिसर। इसके लिए जो एक मुख्य आवश्यकता होती है वो ये होती है कि आपको किसी भी विद्यालय, किसी भी यूनिवर्सिटी, किसी भी कॉलेज में एक टीचर होना आवश्यक है, जिससे कि आपके अंडर में जो कैडेट्स हैं वो ट्रेनिंग ले सकें। लेकिन एसोसिएट एनसीसी ऑफिसर बनना भी बहुत इजी नहीं होता है। इसके लिए आवश्यक नहीं है कि आप एनसीसी सी सर्टिफिकेट होल्डर हों, लेकिन आवश्यक ये होता है कि आपको इंटरव्यू के थ्रू सिलेक्टेड होना जरूरी है। जब आपका सिलेक्शन हो जाता है तो सिलेक्शन के बाद ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी ग्वालियर में आपको 3 महीने की प्री कमीशन कोर्स करना पड़ता है, और प्री कमीशन कोर्स में पास होने के बाद ही आपको वर्दी पहनने का ऑनर मिलता है। आपको लेफ्टिनेंट, एज लेफ्टिनेंट जब आप हायर ऑफ आते हैं, जब आप कॉलेजेस में आते हैं, तो प्लीज म्यूट योरसेल्फ, समवन्स ऑडियो इज ऑन। तो आप एज एन एनसीसी ऑफिसर सर्व कर सकते हैं, ये भी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आता है। तो ये एक मौका देता है एनसीसी में सर्व करने के लिए। सबसे अच्छी बात ये होती है कि इसमें आपको आर्मी के बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज, आर्मी के बहुत सारे चीजें आपको मिलती हैं। आपको सीएसडी कार्ड, आपको वर्दी पहनने का ऑनर, आपको रैंक पे, और इस तरह के बहुत ही एडवेंचरस एक्टिविटीज में पार्ट लेने का ऑनर मिलता है। साथ में आप अपने कैडेट्स को एक बहुत अच्छी ट्रेनिंग दे सकते हैं। तो ये मौके आपको केवल एनसीसी ही देती है, अन्य किसी संस्था में ये मौका आपको नहीं मिलता है। इसके अतिरिक्त गर्ल्स कैडेट्स के लिए जो एनसीसी सी सर्टिफिकेट होल्डर होती हैं, उनको आर्मी में यानी एनसीसी में होल टाइम लेडी ऑफिसर्स बनने के लिए भी मौका मिलता है। इसमें भी सेम उसी तरह से आपको एग्जाम देना, आपको आपका इंटरव्यू होता है, और उसमें फिर आपका सिलेक्शन, उसके बाद आपकी ट्रेनिंग OTA में, OTA ग्वालियर में आपकी ट्रेनिंग होती है, और उसके बाद आपको फुल सैलरी के साथ आपको कमीशन मिलता है, जिसमें कि लेफ्टिनेंट से आपका कमीशन स्टार्ट होता है। तो देखिए एनसीसी में कितनी सारी अपॉर्चुनिटीज आपको मिल रही हैं एज अ गर्ल फीमेल के लिए एनसीसी, यानी आप अपनी पर्सनैलिटी ग्रूम करने के साथ साथ बहुत सारे करियर में अपॉर्चुनिटीज इसमें मिलती हैं। इसके अतिरिक्त ये तो आपके हो गया कि एनसीसी में जो आपको जॉब्स मिल रही हैं, इसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीजें भी होती हैं जो कि आपको इंसेंटिव्स मिलते हैं। आप एज अ गर्ल, या आप कह सकते हैं कि एज अ कैडेट, यू गेट मैनी इंसेंटिव्स इन एनसीसी। जैसे आपको बहुत सारे एम्प्लॉयमेंट में कंसेशन मिलता है, आपके लिए पोस्ट रिजर्व होती हैं। इसके अलावा ये स्टेट गवर्नमेंट में, सेंट्रल गवर्नमेंट में, बहुत सारी इंडस्ट्रीज में यू कैन गेट जॉब्स एंड यू कैन गेट प्रेफरेंस इन गेटिंग जॉब। इसके अलावा बहुत सारी स्कॉलरशिप्स मिलती हैं, जिसमें कि अगर और खुदा ना खास्ता कभी कोई कैजुअल्टी हो जाए अगर एनसीसी ट्रेनिंग के दौरान, तो उसके लिए भी पूरा जो फंड है, जो कैडेट वेलफेयर सोसाइटी है, उसके तहत बच्चों के लिए वो चीजें उपलब्ध कराई गई हैं। इसमें हाई रिस्क, लो रिस्क, या कोई भी ऐसी कैजुअल्टी होती है तो हर एक उसके लिए। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी स्कॉलरशिप्स हैं जो कि एनसीसी कैडेट्स के लिए होती हैं। बेस्ट कैडेट अवार्ड होते हैं, स्पोर्ट्स और एडवेंचर एक्टिविटीज में पार्ट लेने का वो मिलता है, आपको मौका मिलता है।
इसके अलावा गर्ल्स के लिए एनसीसी डायरेक्ट एंट्री, यानी जो गर्ल्स सी सर्टिफिकेट पास हैं और उन्होंने कम से कम बी या सी के सी या बी ग्रेडिंग से एनसीसी का सर्टिफिकेट अवेल किया है, उनके लिए डायरेक्ट एसएसबी का कॉल आता है एनसीसी ओपन एंट्री के तहत, तो वो उसमें भी उसके तहत भी डायरेक्ट आर्मी ज्वाइन कर सकती हैं। सीडीएस में आपको प्रेफरेंस मिलता है, यू कैन इफ यू कैन यू विल क्वालिफाई सीडीएस रिटन एग्जामिनेशन, एसएसबी में आपको उसमें प्रेफरेंस देते हैं। फिर इस तरह के आपके एडमिशन में कई चीजों में बहुत सारे ऐसे अपॉर्चुनिटीज हैं जो कि एनसीसी आपको प्रोवाइड करती है। तो आप देखिए कि जस्ट इफ यू आर गेटिंग सो मेनी अपॉर्चुनिटीज इन एनसीसी और विद द हेल्प ऑफ दिस एनसीसी, तो आपका जो एक मॉरल सपोर्ट होता है, आपको एक जो मेंटल स्ट्रांगनेस मिलती है, फिजिकल के साथ साथ मेंटल स्ट्रांग, ये सब आपको एनसीसी प्रोवाइड करती है। एनसीसी में एक स्पेशल तरह की ट्रेनिंग दी जाती है, इसमें बॉयज और गर्ल्स दोनों को ये ट्रेनिंग दी जाती है, और गर्ल्स किस तरह से इन चीजों को करती हैं, जैसे कि इंस्टीट्यूशनल ट्रेनिंग। इंस्टीट्यूशनल यानी इन विच इंस्टीट्यूशन यू आर स्टडिंग, वहां पे लड़कियों को प्रॉपर एक ट्रेनिंग दी जाती है जिसमें ड्रिल है, मैप रीडिंग, वेपन ट्रेनिंग, राइफल शूटिंग, इस सब चीजों की ट्रेनिंग उनको दी जाती है, उनका जो सिलेबस होता है वो सारी चीजें पढ़ाई जाती हैं। दूसरा होता है एनसीसी कैंप्स, जब कैंप्स लगते हैं 7 days के, 10 days के, 12 days के, तो इन कैंप्स में उनको प्रॉपर फील्ड वर्क और उनको प्रॉपर प्रैक्टिकल नॉलेज दिया जाता है, जितने भी आपके एनसीसी के सब्जेक्ट होते हैं। और ये जो एनसीसी कैंप्स होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एनसीसी में बहुत तरह के कैंप्स होते हैं, अलग अलग तरह के कैंप्स होते हैं, और इन कैंप्स में फॉर एग्जाम्पल जैसे एक भारत श्रेष्ठ भारत कैंप लगा, तो कितनी सारी चीजें, कितने सारे वैल्यूज डेवलप करते हैं कैडेट्स, कि किस तरह से हमारा भारत एक है, किस तरह से नेशनल इंटीग्रेशन का जज्बा हमारे अंदर जगता है। तो इस तरह से हर कैंप का एक अलग एम होता है और उस एम के तहत बच्चों में वैल्यूज डेवलप की जाती हैं। फिर इसके अलावा कम्युनिटी डेवलपमेंट, कम्युनिटी डेवलपमेंट कभी इस तरह के जो अभी वर्तमान में चल रहा है, जो डिजास्टर्स आ जाते हैं, जो कई तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं सोसाइटी में, तो उनको दूर करने के लिए एनसीसी कैडेट्स का पार्टिसिपेशन ये भी एक अपॉर्चुनिटी देता है समाज सेवा के लिए। यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम्स, स्पोर्ट्स, एडवेंचर ट्रेनिंग और रिपब्लिक डे कैंप, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं एनसीसी कैडेट्स के लिए, जो उनकी पर्सनैलिटी को ग्रूम करने के लिए बहुत आवश्यक होते हैं। फिर इसमें आप देखिए कि अगर हम दो तरह से इस पार्ट को डिवाइड करें एनसीसी के, तो सेल्फ डेवलपमेंट एक तो होता है, सेल्फ डेवलपमेंट अपना विकास कैसे, अपनी पर्सनालिटी को कैसे ग्रूम करती हैं एनसीसी कैडेट्स, और सोसाइटी को में अपना कंट्रीब्यूशन कैसे देती हैं। तो जैसे एनसीसी जो ट्रेनिंग है, तो इसमें एनुअल ट्रेनिंग में हमने आपको बताया ड्रिल है, राइफल शूटिंग, मैप, बहुत सारी, यानी इसके थ्रू किस तरह से कौन से, जैसे कि जो एनुअल ट्रेनिंग है उसके थ्रू कैसे फिजिकल, देखिए आप इस चार्ट में देख सकते हैं कि हेल्दी, क्लीनलीनेस, डिसिप्लिन, रेगुलरिटी, टीम वर्क, बहुत सारे ऐसे वैल्यूज उनमें डेवलप होते हैं जो कि पर्सनैलिटी का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। दूसरा है एडवेंचर ट्रेनिंग, इसके थ्रू इंटेलेक्चुअल, उसके अलावा जितने भी हमारे इमोशनल एस्पेक्ट के जो गुण हैं, जो पर्सनैलिटी के ट्रेट्स हैं, वो डेवलप होते हैं, जैसे ट्रूथफुलनेस, क्वेस्ट फॉर नॉलेज, साइंटिफिक टेम्पर, इस तरह। फिर स्पोर्ट्स और रिपब्लिक डे और एडवेंचर ट्रेनिंग, ये सब जो होते हैं उसके थ्रू मॉरल एंड एथिकल वैल्यूज का डेवलपमेंट होता है। फिर यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम, नेशनल इंटीग्रेशन कैंप्स, इनके द्वारा स्पिरिचुअल, इमोशनल और बहुत तरह के वैल्यूज का डेवलपमेंट। तो और इसी तरह से सोशल डेवलपमेंट थ्रू एनसीसी, जैसे कि कम्युनिटी वर्क करते हैं बच्चे, उसमें डिजास्टर रिलीफ है, विलेज अडॉप्ट करते हैं हम लोग, एंटी डाउरी, एंटी लेप्रेसी, बहुत तरह की चीजों पे कम्युनिटी पार्टिसिपेशन कैडेट्स करती हैं, और जिसके थ्रू उनके अंदर जो हम आपको बार बार बता रहे हैं कि पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, पर्सनैलिटी यानी हेड, हार्ट एंड हैंड्स, इन तीनों चीजों का विकास किस तरह से होता है, ब्लड डोनेशन में, ट्री प्लांटेशन में, इन सब चीजों का
में भाग लेने से उनमें नेशनलिज्म, पैट्रियोटिज्म, डेमोक्रेसी, सेकुलरिज्म, ये सब चीजों के जज्बे एनहांस किए जा सकते हैं। अब आप देखिए कि जब हम एनसीसी की बात कर रहे हैं जो खास तौर से लड़कियों के लिए, गर्ल्स के लिए, तीन चीजें हमने बताई कि उनको जो करियर में कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं एज गर्ल्स कैडेट इंस्ट्रक्टर, एज एसोसिएट एनसीसी ऑफिसर, एज होल टाइम लेडी ऑफिसर, और बाकी चीजों में कितने बड़े एम्प्लॉयमेंट में उनको रिजर्वेशन मिलता है, उनको मौके मिलते हैं, देन सेल्फ डेवलपमेंट और दूसरा सोशल डेवलपमेंट। तो इस तरह से ओवरऑल अगर हम देखें तो लड़कियों के विकास में, व्यक्तित्व के विकास में बहुत सारी चीजों का मौका देती है एनसीसी उनके डेवलपमेंट में। अब आप दूसरी एक चीज आप सबने सुना होगा, एक बहुत अच्छी पोयम है कि आप यू स्टार्ट डाइंग इफ यू डू नॉट रीड, यू स्टार्ट डाइंग स्लोली इफ यू, ये पैब्लो नरुदा की एक बहुत अच्छी पोयम है जिसमें उन्होंने कहा है कि आप धीरे धीरे मरने लगते हैं यदि आप रीडिंग नहीं करते, यदि आप ट्रैवल नहीं करते, यदि आप अपने इफ यू डू नॉट अप्रिशिएट योरसेल्फ एंड अप्रिशिएट अदर्स। तो इस तरह से ये जितने लाइफ को जीने के ढंग होते हैं, लाइफ को खुश रहने के ढंग होते हैं, ये सब हमको नेशनल कैडेट कोर्स सिखाता है और लड़कियों में स्पेशली एक ये अलग सा जज्बा देता है कि किस तरह से हमें अपने और अपने देश के लिए जीना है, करना है। इस समय आपने भी देखा होगा कि कितना पेसिमिस्टिक एनवायरनमेंट, स्पेशली जब हम लखनऊ से क्योंकि बोल रहे हैं, लखनऊ में इस समय सिचुएशन इज नॉट सो गुड, लेकिन ये बच्चे, ये एनसीसी कैडेट्स हैं जिनमें जज्बा है कि खुद भी स्ट्रांग हैं और वो बाहर नहीं जा सकते, वो घर में बैठे पोस्टर्स के थ्रू, स्लोगन्स के थ्रू, वीडियो बना बना के लोगों में कम्युनिटी अवेयरनेस फैला रहे हैं कैसे वैक्सीनेशन करानी चाहिए किस, तो ये यानी वो किसी भी पग में रुकते नहीं हैं, हर जगह अपनी पर्सनैलिटी का एक निखरा हुआ रूप दिखाते हैं। तो आई थिंक दिस इज सफिशिएंट फॉर टुडे एंड इफ यू हैव एनी क्वेरी यू कैन आस्क क्वेश्चंस। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू सो मच। Now over to Tuhina ma'am. Thank you, ma'am. Thank you so much. If anybody wants to ask any question, they can simply message it in the chat box and we will ask ma'am. If you want to have any query regarding NCC. Ma'am, there is no such question. I think the way you have explained everything with the help of PPT, it's totally understandable to each and everyone who is present here. आपने बहुत अच्छे से नाम बताया। I think सबको पता चल गया है कि NCC का क्या aspect है, क्या उसके फायदे हैं, क्या आप कर सकते हो with the help of NCC. If anybody wants to ask, they can simply raise hand or can simply ask any question. Sarita ma'am, do you want to ask something? Okay ma'am, I think there is no such question. Thank you ma'am, thank you so much for sparing your time. And ma'am has very beautifully and बहुत ma'am ने बहुत अच्छे से मैं बताया कि NCC basically gives platform to every if we are talking about female then NCC gives platform to each and every women to develop personality and that can be developed with the help of training. Basically NCC provides training to develop personality. Ma'am have also told us that the girls division of NCC was raised in July 1949. The main basic aims of NCC were to develop qualities of in the women that are character, discipline, nationalism, team spirit, leadership, self-confidence. It also provides suitable environment to take up career in armed forces as well. Ma'am has also told us about the she model. Basically, we have to compete with the society and stereotypes which are prevailing in the society.
And we should be mentally strong. That is the most important thing that ma'am has told us. Ma'am has also told us about gender stereotypes and the effect female go through impaired performances, psychological pressures, mental health. So these are the basic things that we have to cope up. It also told us about the NCC, that how NCC create job opportunities, like a girls cadet instructor, associate NCC officers, full-time lady officers as well. So these are the basic job opportunities which NCC provide to women if they are part of NCC. Thank you, ma'am. Thank you so much. I would like to thank you on behalf of entire Women Grievance and Welfare Cell. I extend my gratitude once again. Thank you so much, ma'am, for attending our session and for being with us today. Thank you so much, Nidhi. Thank you so much. I would also like to express my gratitude to VC sir, Professor Ravi Shankar Singh sir, Registrar sir, Shivanath ji, for their constant support and presence in each and every session. Thank you, sir. Aap hamesha hamare saath hote hain har ek session mein. Thank you so much. I would also like to thank Chief Proctor, Professor Ajay Pratap Singh sir, Dean Science sir, DSW Professor Neelam Pathak ma'am, Professor R.K. Tiwari sir, thank you sir for being with us today. Coordinator of Women Grievance and Welfare Cell, Professor Tohina Verma ma'am, Co-Coordinator Dr. Sindhu ma'am, member of Women Grievance Cell, respected principals and teachers of other colleges who are present here in the seminar, thank you so much for attending our webinar. All Dean and HODs of department, faculty members, and each and everyone who is present here, all the students who are present in the session of Mission Shakti program, I hope it is beneficial for you all. आपको सभी को पता चल गया होगा कि अगर आप NCC का part नहीं है तो आप NCC का part कैसे बन सकते हैं और उससे आपको क्या क्या profit होंगे, ये सभी चीजें आपको आज पता चल गई हैं. और किस तरह से NCC job भी, इसे कभी कभार ऐसा लोगों को feel होता है कि ऐसा कोई job opportunities नहीं है, तो मैम ने बहुत अच्छे से बता दिया है कि आपके पास क्या मिनिमल क्वालिफिकेशन होना चाहिए उस पर्टिकुलर जॉब के लिए. सो आई थिंक आपको सबको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा. थैंक यू एवरीवन फॉर अटेंडिंग दिस सेशन. थैंक यू सो मच मैम, आपने अपना टाइम दिया. थैंक यू सो मच. नाउ आई वुड रिक्वेस्ट आवर टीम टू काइंडली, इफ एनीबडी हैव एनी क्वेरी दे कैन सिंपली आस्क, अदरवाइज वी विल सिंपली आई विल बेसिकली रिक्वेस्ट माई टीम to kindly play Jan Gan Man, and I would request everyone to kindly stand up so that we can sing Jan Gan Man. Jan Gan Man Adhinayak Jaya Hai Bharat Bhagya Vidhata Punjab Sindh Gujarat Maratha Dravida कलवंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मांगे गाहे तव जय गाथा जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे. थैंक यू एवरीवन. थैंक यू सो मच वंस अगेन. थैंक यू. So we will end the program. Thank you. Everybody can leave the session now. End kar rahi hu program.